ऐसे जानवर जिनके साथ प्रकृति ने बहुत गंदा मजाक कर दिया। तो लाइक और सब्सक्राइब कर दो अगर आप अपनी मॉम से प्यार करते हो तो, नहीं तो ये स्पाइडर आपको काट लेगा। नंबर 1, आर्गली। ये जानवर ज्यादातर पहाड़ी इलाके में पाए जाते हैं। इनके पास बहुत ही मजबूत सींग होती है, लेकिन यही सींग इनके मौत का कारण बनती है। दरअसल इनकी सींग बड़ी होने के साथ गर्दन में घुसती चली जाती है, जिससे धीरे धीरे इस जानवर की दर्दनाक मौत हो जाती है। नंबर 2, बिच्छू। पैदा होते ही बिच्छू अपनी माँ की पीठ पर चिपक जाते हैं और अपनी माँ को ही नोच नोच कर खाने लगते हैं। नंबर 3, टर्टल। टर्टल भले ही शांत जीव हो, लेकिन ये एक बार उल्टे हो जाए तो इसका सीधा होना बहुत मुश्किल होता है, जब तक कि कोई और इसे सीधा ना कर दे, जिससे बहुत बार भूख और प्यास से इनकी मौत हो जाती है। आप कौन से मोबाइल से ये वीडियो देख रहे हो, कमेंट कर दो।